વકફ સુધારા બિલ પર મુસ્લિમ પર્સનલ લો બોર્ડ દ્વારા રાષ્ટ્રવ્યાપી આંદોલનની ચીમકી ઉચ્ચારવામાં આવી મુસ્લિમ પર્સનલ લો બોર્ડના પ્રવક્તા ડોક્ટર સૈયદ કાસિમે વકફ બિલ પર કહ્યું કે કોઈ પણ સંજોગોમાં નવો વકફ બિલ સ્વીકાર્ય નથી

ज्यासुदी वर्क बोर्ड बिल पाचू नहीं नाही आवे त्यासुदी हमें शांतिपूर्ण रीते आंदोलन चा लावीशो तो हम ये कहना चाहते हैं कि पार्लियामेंट में जो तमाशा बीजेपी आज कर रही है पेश करके ये हमारे साथ हमारे हकों के साथ मुसलमानों के हकों के साथ खिलवाड़ है कम्युनली मोटिवेटेड है एक कम्युनिटी को मॉडलाइज करने की कोशिश है एक कम्युनिटी से उसकी इबादत गाए मस्जिदें ईदगाहें कब्रस्तान वक् के और इधारे ये छीनने की कोशिश है हम जो है देशव्यापी अभियान छेड़ेंगे पूरे देश में देश में यानी जितने जितने हमारे को लीगल प्रोविजन हासिल हैं जितने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हासिल हैं जितने संवैधानिक अधिकार हमको हासिल है जितने डेमोक्रेटिक अधिकार हमको हासिल है उसको सामने रखते हुए पूरे देश में देशव्यापी ये पीसफुल एजिटेशन चलाएंगे जब तक के ये अमेंडमेंट्स वापस नहीं